जी, मेरा नाम अबू बकर है। मैं इस्लामाबाद में काम करता हूँ। बेसिक हम सियालकोट से हैं, पसरूर से। जी जी, तो पसरूर ये किस जगह से? पूरी लोकेशन बताओ। पसरूर के साथ हमारा गाँव है बूढ़े के। जी, तो ये मेरे साथ मेरे कज़न में ये भी उधर से सियालकोट से आए हैं। सही है। हम परसों रात को आए हैं यूसुफ भाई की वीडियो देख के। परसों रात को हम यूसुफ भाई के पास पहुँचे हैं। सुबह इनका आगे बंदा खड़ा था अड्डे में, उसने हमें रिसीव किया, यूसुफ भाई के पास लेके आए हैं। कल का सारा दिन इन्होंने हमें घुमाया फिराया, आगे पीछे मुख्तलिफ फार्म पे हम गए हैं, मुख्तलिफ जानवर देखे हैं, उनके रेट देखे हैं। कल रात भी इनके पास हमने स्टे किया है। कल का पूरा दिन, कल के रात हमने इनके पास स्टे किया है। इन्होंने मेहमान नवाजी में कोई कसर नहीं छोड़ी। हम बल्कि इनसे नाराज़ हो रहे थे कि यार यूसुफ भाई इतना ओवर ना करें, आप बंदा अच्छा नहीं लगता। तो इन्होंने यकीन करें हमें अच्छे से अच्छे रेस्टोरेंट पे जाके खाना खिलाया, उधर अपने डेरे पे चाय पानी हर चीज़, किसी चीज़ की इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। उसके बाद आज सुबह हफ्ते का दिन है, इधर डेरा गाजी खां की जो मंडी है, इधर हम आए हैं। हमने जानवर पसंद किए हैं। इनको हमने बताया कि इतने तक हमें ये जानवर समझ आ रहे हैं। उनकी डिमांड तो खैर ज़्यादा थी, लेकिन इन्होंने यूसुफ भाई ने को हमने बताया कि हमें ये जानवर इतने तक समझ आ रहे हैं। जितने हमने बताए हैं ना, उसके 1500 आगे पीछे करके हमने यूसुफ भाई ने हमें सौदा करवा के दिया। ठीक है, 20 जानवर हमने ख़रीदे हैं मुख्तलिफ यानी कि रेट पे, 2-3, फिर आप 4-5 और मुख्तलिफ रेट पे ख़रीदे हैं। छोटे भी ख़रीदे हैं, बड़े भी ख़रीदे हैं। कुछ हमने पूरी लाट एक ख़रीदी है 14-15 जानवरों की। तो टोटल तकरीबन 20-22 जानवर हमने ख़रीदे हैं। तो वो अभी ये साथ जो है ना, ये अगर यूसुफ भाई आपको दिखा सकें, ये मेरे जानवर, ये जानवर बैक कैमरे से मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ, ये जानवर भी हैं। अभी हम गाड़ी लोड करके तो इंशाल्लाह जो है ना, अभी हमारा इरादा कि अभी हम वापस निकलेंगे इंशाल्लाह। ये साथ गाड़ी भी खड़ी है। अच्छा भैया, बात यूसुफ यूसुफ भाई माशाल्लाह बहुत कोऑपरेटिव आदमी है, नाइस आदमी है। लेकिन जितने भी व्यूवर हैं ना, जितने भी लोग वीडियो देख के आते हैं, उन सबको मैं एक ज़ाती छोटा सा पैगाम ये देना चाहूँगा कि भाई जो कुछ भी है ना, कभी भी अनडिठा सौदा ना करें, खुद आएँ। जब आपने 15-20 जानवर लेने हैं, 2, 4, 5, 7, 10 लाख रुपया लगाना है, तो आप कभी भी बगैर देखे ना लें। आप खुद इधर आएँ। जिधर आपने 7, 8, 10 लाख रुपया इन्वेस्ट करनी है ना, उधर 5, 10, 15, 20 हज़ार रुपया किराया लगाने में कोई मुश्किल नहीं है। आप खुद इधर आएँ, आके जानवर अपनी मर्ज़ी से पसंद करें। आपको जो समझ आ रहे हैं वो जानवर आप पसंद करें, उनका रेट करें, तय करें, पैसे दें, चीज़ लें और जाएँ। कभी भी बगैर देखे आप जो है ना, कोई बंदा जो है ना, मेरा मशवरा ये है और मेरी इधर आया भी हूँ, एक्सपीरियंस भी ये है कि बगैर देखे कोई चीज़ सुन्नत भी यही है कि आप पहले चीज़ देखो, पसंद करो, फिर उसके साथ बार्गेनिंग करो, फिर आपको जो है ना वो चीज़ खरीदो। ऐसा ही है। मेरा सब जितने वीडियो देखने वाले भाई हैं उनके लिए ये मेरा ज़ाती ये पैगाम है कि जो भाई भी ख़रीदना चाहता है वो खुद इधर आए। जिसने इन्वेस्ट करनी है 15-20 लाख रुपया या 5 लाख रुपया या 10 लाख रुपया, उसके लिए 10-15 हज़ार रुपया किराया लगाने में मेरे ख्याल से तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो वो खुद इधर आए, आगे पसंद करे। बाकी आगे मेहमान नवाजी में यूसुफ भाई हैं, और भी बाकी सारे बहुत सारे हैं। मेरा और भी बाकी सारे के साथ भी यानी कि रब्ता था जब मैं आया हूँ। लेकिन मैंने आने से पहले यूसुफ भाई को बताया था कि यूसुफ भाई मैं आपके पास आ रहा हूँ, बाकियों के साथ मेरा रब्ता ज़रूर है, लेकिन मैं आपके पास आ रहा हूँ, मैं आपका मेहमान हूँ। मैं उधर 1 दिन रहूँ, 2 दिन रहूँ, हफ्ता रहूँ, मैंने आपके पास रहना है, रात दिन आपके पास रहना। और इधर जो बाकी भी आगे फार्म वाले थे, सारी बात है, राब्ते तो उनके साथ थे। जब मिले हैं तो फिर मुझे कहते यार आपका खाना मेरी तरफ है, आप हमारे पास आएँ, हमारे जानवर देखें। लेकिन खैर हम घूमे फिरे तो सब हमने देखा, तो आगे पीछे सब कुछ है। लेकिन हमने स्टे यूसुफ भाई के पास किया, क्योंकि इन्होंने हमारे आने से पहले भी हमने इनके साथ कमिट की थी कि यूसुफ भाई हम आपके मेहमान हैं, आपके पास आएँगे। और इधर आके भी इन्होंने हमें ऐसे वेलकम किया है, मेहमान नवाजी में इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। और अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने जो जानवर ख़रीदे हैं माशाल्लाह, उस लिहाज से हम इनके यूसुफ भाई की मेहमान नवाजी से भी बहुत ज़्यादा मुतमईन है। और वैसे ओवरऑल जो है ना वो जानवर भी हमने अच्छे ख़रीद लिए हैं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह कुछ मेहमान भाई और आए हुए हैं। आज खड़े हुए ना हम डेरा गाजी खां की मंडी में अल्हम्दुलिल्लाह। आज कुछ डेरा गाजी खां की मंडी से अल्हम्दुलिल्लाह परचेजिंग वगैरह की है अल्हम्दुलिल्लाह। आज वैसे भी मौसम ख़राब था, बारिश भी आई हुई है। आज पूरी मैं आपको अपडेट अल्हम्दुलिल्लाह आपको भाइयों से पूछ के आपको बताता हूँ आज यहाँ पे आपको इनको कैसे लगा मेरे भाई, माहौल कैसा है यहाँ पे कोई 2 नंबर काम होता है या धोखा या फराज। काफ़ी दोस्त होते हैं ना यार, हम इतना दूर जाएँ तो वहाँ पे पता नहीं कैसे लोग होंगे, क्या होता है हमारे साथ। मेरे भाई आपकी बात बिल्कुल ठीक है, आप सही सोचते हैं, लेकिन हर तरह के पे ना हर जगह पे ना एक जैसे लोग नहीं होते। आप इतना दूर से आते हैं, आप कम से कम आप वीडियो देख के आप फिर आप आया करें, ताकि आपको बेहतर आपको पता चल सके यहाँ पे और क्या निज़ाम है, क्या सूरत हाल है। ये भाई भी और अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो देख के मेरे पास पहुँचे। आज इनसे भी डिटेल लेते हैं, मालूमात लेते हैं इनके साथ कैसा हुआ, आज दिन कौन सा है, कहाँ से ख़रीदारी की है और सौदा इनकी मर्ज़ी का हुआ है, हमारी मर्ज़ी का हुआ है। यहाँ पे कोई 2 नंबर काम वगैरह जब कोई मसला मसाइल
सारी बात इनसे इंशाल्लाह पूछते हैं। अगर मेरे पास आना चाहते हैं, मैं 200 रुपये फी जानवर का इनाम लेता हूँ खरीदारी करने का, लेकिन उसमें मेरी जिम्मेवारी जवाबदारी भी होती है। इंशाल्लाह भाइयों से मालूमात लेते हैं ये कहाँ से आया है मेरे भाई। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम भाईजान अस्सलाम। सबसे आप तारुफ करें, आप कहाँ से हैं? दोस्तों को भाइयों क्या मैसेज देना चाहते हैं? भाइयों को मेरा वही मैसेज है जो आना मैंने चाहिए, आगे बता देना दिया, चाहिए जो मैंने आगे बता दिया कि भाई जिसने भी जानवर लेना है, 1 लेने हैं, 2 लेने हैं, 50 लेने हैं, जितने भी लेने हैं वो इधर आएँ और आके फिर लें। और यूसुफ भाई का मैंने आपको पहले भी इतनी लंबी बाल के मैंने बात कर दी है, शार्ट ही मुझे करनी चाहिए थी कि यूसुफ भाई मैं अपनी बात करूंगा कि हम 1 दिन 2 रातें, तकरीबन 1 दिन 1 रात इनके पास हमने स्टे किया। मेहमान नवाजी में इनके साथ कोई कसर इन्होंने नहीं छोड़ी। उधर चाय, खाना पीना, बिस्तरा, हर चीज़ यानी कि बिल्कुल जो है ना हर चीज़ इन्होंने अवेल किया। और 1-2 दफ़ा बल्कि हमने सिगरेट वगैरह भी मंगवाए हैं, तो वो भी इन्होंने चाय पानी हर चीज़ इन्होंने अपनी जेब से की है, बल्कि हम इनसे नाराज़ हो रहे थे। यानी कि इस लेवल की ये मेहमान नवाजी करते हैं कि मेहमान खुद जो है ना वो बंदा शर्मिंदा हो जाता है कि यार इतना पुरतकल्लफ बंदा कर रहा है। भाईजान कोई मसला नहीं, आप मेहमान बन के भाई हैं मेरे। ये पैगाम है मेरा सब भाइयों के लिए। अच्छा भैया ना, आपका नाम क्या है? मोहम्मद अख्तर, मोहम्मद अख्तर भाई, आप कहाँ से हैं? सियालकोट। सियाल, लोकेशन पूरी बताया करो। सियालकोट गाँव पिंडी खुर्द निज़ चबारा। ठीक हो गया। अच्छा आप क्या कहना चाहते हैं दोस्तों को, भाई को, आपको यहाँ पे आके कैसे लगा? माहौल बहुत अच्छा लगा या नहीं लगा कि नहीं? जो नए बंदे जाते हैं ना, पहली बार जाते हैं ना, वो कहते हैं यार हम नई जगह पे जा रहे हैं, पहली जगह पे पहले जा रहे हैं, थोड़ा बहुत अफसोस होता है, परेशानी होती है। आपका माहौल जो है बहुत अच्छा लगा। होंगे 2 नंबर आदमी, आप तो 1 नंबर आदमी हैं, अच्छे आदमी हैं, मुखलस आदमी हैं। आपने हर तरह का ताउन अच्छा किया हमारे साथ, बहुत मेहरबानी आपकी, आपके ताउन की। अच्छे आदमी, अल्लाह ताला आपको खैरियत रखे। अच्छी तो मेरे भाई रब की ज़ात है, बस हम अल्हम्दुलिल्लाह आपके दुआ के साथ अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं। अच्छा अभी तक पेमेंट आपकी क्लियर हुई है या नहीं हुई? नहीं जी नहीं, अभी पेमेंट मैंने ट्रांसफ़र करनी है। ये मैं ट्रांसफ़र कर रहा था यूसुफ भाई को। अभी जितने हमने जानवर खरीदे हैं तकरीबन 20-22 जानवर, अच्छा मैंने उनका हमने 1000-500 रुपये बयाना किया। अभी तक कोई पेमेंट नहीं खड़ी। जानवर मेरे ये रेडी हैं यूसुफ भाई, अभी आपको दिखाएंगे। गाड़ी ये साथ खड़ी है लोड होने के लिए, क्योंकि मेरे भाई हम जिम्मेदार आदमी होते हैं। पेमेंट अभी ये मैं देख रहा हूँ, अभी सिग्नल का थोड़ा इशू है। पेमेंट अभी सारी की सारी इनको अभी ट्रांसफ़र करनी है। अभी तक सिर्फ इनको 1000-500 रुपया बयाना दिया है, और इसके अलावा अभी पेमेंट हमने इनको नहीं देनी है अभी। पता है क्या मेरे भाई, जिम्मेवार आदमी का ये होता है, और क्योंकि ये पहली बार आ रहे हैं, अगर इनमें एक जानवर 1-2 या ऐप नुक्स वाला आ जाता है ना, अगर उसी टाइम पेमेंट क्लियर कर लेते हैं, लेकिन फ़ायदा नहीं है। अगर इनमें कोई ऐप नुक्स वाला जानवर होगा ना, वो जानवर वापस हो जाएगा। पेमेंट का हम जिम्मेवार हैं, पेमेंट बाद में क्लियर करते हैं, जब गाड़ी में जानवर रवाना करके पेमेंट बाद में क्लियर होते हैं। ये भाई उनकी गाड़ी आई हुई है माशाल्लाह, और बाकी जानवर मैं आपको बैक कैमरे से आपको दिखाता हूँ। अगर आप दोस्त भाई आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम। जब आपका दिल करे आप आए मेरे मुंद्रा गोट फार्म पे। मंडी से भी खरीदारी कर सकते हैं आप, मेरे गोट फार्म से भी खरीदारी कर सकते हैं। ये जानवर मेरे भाई आपके सामने, और ये जो भाई ने लिए है ना, और टोटल कितने जानवर थे? 20 जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी आना चाहते हैं, अगर रोज़ी के लिए जानवर लेने ना, इंशाल्लाह मेरे भाई आपको इंशाल्लाह मुनासिब रेट इंशाल्लाह आपको मिलेंगे मेरे भाई। खुश हो के इंशाल्लाह मैं आपको अपने भाइयों को भेजूँगा। बाकी लोडिंग वगैरह भी आपके सामने हो रही है मेरे भाई, और जब आपका दिल करे आप आएँ, मोस्ट वेलकम। और बग़ैर पेमेंट से आप आएँ, पेमेंट आप अकाउंट में करा देना मेरे भाई। आप बाकी उन दोस्तों के आपको हर वीडियो में कहते रहता हूँ मेरे भाई, जो मंडी के पूरा मालिक बन जाते हैं पूरा, और ख़ुद ब खुद अपने मुंह से रेट बताते रहते हैं। जो अगला आदमी अपना रख लेते हैं, वो जानवर पकड़वा के दिखाता रहता है। वो कहते हैं इसका ये रेट है, इसका ये रेट है। कम अज़ कम रूटीन का पता तब चलेगा जब मालिक से पूछ के आगे रेट बताएंगे ना, तभी आपको पता चलेगा। ऐसे वरना आपको पता भी नहीं चलेगा यार क्या रूटीन है मंडी की। बाकी मेरे भाई ठीक है, मेरी आपको इंशाल्लाह बात आपको अच्छी लग रही होगी। अगर आप भी आना चाहते हैं मेरे पास, मोस्ट वेलकम इंशाल्लाह। जब आपका दिल करे आप आए। जितना भी आपकी रेंज है ना, 25,000, 30,000, 35,000, 40,000, आपको जो रेंज है, जो डिमांड है, इंशाल्लाह उस डिमांड के मुताबिक अपने भाइयों को मैं जानवर लेके दूंगा। और अपने पास में मेरे पास खड़े हुए हैं, मैं आपको खाली इंशाल्लाह नहीं भेजूँगा मेरे भाई। अच्छा ये भी मैं आपको बताऊँ, आप जितना जल्दी करेंगे उतना आपको फ़ायदा होगा। ये भी मैं आपको बताऊँ, अगर कुर्बानी जितना नज़दीक आ रही है ना, इनके उतना ऊपर रह जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा ख़रीदारी करने की वजह से ज़्यादा कस्टमर आने की वजह से इनके रेट ऊपर चले जाते हैं मेरे भाई। बाकी ठीक है मेरे दोस्त, आप हमें इजाज़त। बाकी नेक्स्ट में इंशाल्लाह अपने भाइयों को दोस्तों को बहुत इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे।